केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने सोमवार मध्य रात्रि अपने संसदीय क्षेत्र जोधपुर से अयोध्या धाम के लिए आस्था स्पेशल ट्रेन को जय श्री राम के गगनचुंबी उद्घोष के साथ रवाना किया। उन्होंने कहा कि भगवान श्री राम अयोध्या धाम विराजित होने के बाद पूरे देश में रामलला के दर्शन को लेकर राम भक्तों में भारी उत्साह है। आस्था स्पेशल ट्रेन में भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ ही गणमान्य लोग भजन कीर्तन करते हुए रवाना हुए। शेखावत ने कहा कि भगवान श्री राम के दर्शन के लिए विशेष व्यवस्था की गई है। इस अवसर पर पाली सांसद पीपी चौधरी, सूरसागर विधायक देवेंद्र जोशी, शहर विधायक अतुल भंसाली, महापौर वनिता सेठ सहित अनेक पदाधिकारी जनप्रतिनिधि उपस्थित रहे। बदलते परिवेश में आज सारे काम डिजिटल माध्यम से हो रहे हैं। सोशल मीडिया का प्रभाव बनने के साथ लोगों में अब डाक भेजने की परंपरा लगभग खत्म सी हो गई है। नई जनरेशन को डाक टिकटों के बारे में जानकारी कम है या बिल्कुल भी नहीं है। इस परंपरा को जीवित रखने के लिए शहर में जिला स्तरीय डाक टिकट प्रदर्शनी का आयोजन हुआ है। शहर में मंगलवार को जोधापैक्स 2024 के तहत जिला स्तरीय डाक टिकट प्रदर्शनी का आयोजन महिला पीजी महाविद्यालय में किया गया। इस डाक टिकट प्रदर्शनी को देखने के लिए काफी संख्या में लोग आए और डाक टिकटों के बारे में जानकारी जुटाई। इस प्रदर्शनी का आयोजन बुधवार को भी जारी रहेगा। कई स्कूलों बच्चों ने इस प्रदर्शनी को देखकर पुराने जमाने को जानने की कोशिश की। प्रधान डाकघर जोधपुर के ब्यूरो इंचार्ज मीराराम टाक ने बताया कि इस प्रदर्शनी का आयोजन 2 दिन तक चलेगा। प्रदर्शनी का देखने के लिए अलग अलग स्कूलों से बच्चे आए हैं। आगामी 2 माह बाद लोकसभा चुनाव होने हैं। इसको लेकर प्रशासनिक स्तर पर तैयारियां आरंभ कर दी गई है। जिला निर्वाचन अधिकारी के दिशा निर्देश पर प्रशासनिक एवं पुलिस अधिकारियों को प्रशिक्षण दिए जाने का क्रम शुरू हो गया है। मंगलवार को एसियन मेडिकल कॉलेज ऑडिटोरियम में पुलिस अधिकारियों को प्रशिक्षण प्रदान किया गया। प्रशासनिक महिला अधिकारी ने बताया कि लोकसभा चुनाव के लिए सेक्टर ऑफिसर एवं सेक्टर पुलिस ऑफिसरों का प्रशिक्षण आरंभ किया गया है। ये द्वितीय प्रशिक्षण है। प्रशिक्षण जिला निर्वाचन अधिकारी एवं कलेक्टर के दिशा निर्देशानुसार दिया जा रहा है। शहर की सरकारी स्कूलों में मंगलवार को बालिकाओं को साइकिलों को वितरण किया गया। जनप्रतिनिधियों ने आयोजित समारोह में बालिकाओं को साइकिलें वितरित की। साइकिलें पाकर छात्राओं के चेहरे पर खुशी झलक रही थी। शहर में राजमहल एवं शास्त्रीनगर स्थित राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालयों में साइकिलों का वितरण शहर विधायक अतुल भंसाली एवं सूरसागर विधायक देवेंद्र जोशी के सानिध्य में किया गया। इस अवसर पर शहर विधायक अतुल भंसाली ने कहा कि आज 7 स्कूलों बालिकाओं को साइकिल वितरित की गई। प्रदेश के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा की प्रेरणा से साइकिल समारोह मनाया गया। कार्यक्रम में स्थानीय पार्षद सहित कॉलोनी के कई लोग मौजूद थे। साथ ही भामाशाहों की उपस्थिति भी रही। राजस्थान रोडवेज परिवहन निगम के सेवानिवृत्त कर्मचारियों ने पेंशन परिलाभ की मांग को लेकर एक ज्ञापन जिला कलेक्टर को सौंपा है। कर्मचारी जो कि वर्ष 2022 अक्टूबर में सेवानिवृत्त हुए थे, उन्हें किसी तरह परिलाभ नहीं मिला है। संभागीय रोडवेज सेवानिवृत्त के सचिव नारायण सिंह ने रोडवेज एवं राज्य सरकार से मांग रखी कि रोडवेज से अक्टूबर 2022 से सेवानिवृत्त हुए कर्मचारियों को अब तक किसी प्रकार का बकाया लाभ भुगतान या कोई अन्य भुगतान अब तक नहीं हुआ है, उसे शीघ्र लागू किया जाए। जिस कारण से कर्मचारियों में रोष है और कर्मचारियों द्वारा उग्र आंदोलन भी किया जा सकता है। उन्होंने राज्य सरकार एवं रोडवेज परिवहन निगम को शीघ्र समस्याएं दूर करने की मांग की है। वहीं सहायक प्रशासनिक अधिकारी प्रमोद लोढ़ा ने बताया कि वे 31 मई 23 को सेवानिवृत्त हुए थे। उनके पेंशन तो आ रही है, मगर ग्रेच्युटी और उपार्जित अवकाश का पेमेंट अब तक नहीं मिला है। उनकी पुत्री की शादी आगामी मई में होनी है, उसको लेकर वे परेशान हैं। गुवाहाटी में चल रही खेलो इंडिया विश्वविद्यालय प्रतियोगिता 2023 के अंतर्गत 24 फरवरी को शुरू हुई बैडमिंटन प्रतियोगिता में जोधपुर के संस्कार सारस्वत चंडीगढ़ विश्वविद्यालय बैडमिंटन टीम का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और उनकी टीम ने इसमें फाइनल में प्रवेश कर लिया है। द्रोणा बैडमिंटन अकादमी के निदेशक धर्मेश बिश्नोई ने जानकारी देते हुए बताया कि चंडीगढ़ विश्वविद्यालय ने फाइनल में प्रवेश करने के लिए प्रथम दौर में चीतकार विश्वविद्यालय को 3-0 से, क्वार्टर फाइनल मैच में दिल्ली विश्वविद्यालय को 3-0 से तथा सेमीफाइनल मैच में एसआरएम विश्वविद्यालय तमिलनाडु को 3-1 से हराकर फाइनल में प्रवेश कर इतिहास रच दिया।
फाइनल में उसका मुकाबला जैन विश्वविद्यालय बेंगलुरु से होगा। जैसा कि आपको विदित है कि संस्कार सारस्वत जोधपुर ही नहीं बल्कि राजस्थान के पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने ने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी बैडमिंटन प्रतियोगिता में फाइनल में प्रवेश किया है। आपको ये भी विदित होगा कि संस्कार सारस्वत ने चंडीगढ़ विश्वविद्यालय का प्रतिनिधित्व चीतकार विश्वविद्यालय पंजाब में आयोजित उत्तरी क्षेत्र अंतर विश्वविद्यालय बैडमिंटन प्रतियोगिता में करते हुए टीम को स्वर्ण पदक एवं इंदौर में आयोजित अखिल भारतीय अंतर विश्वविद्यालय बैडमिंटन प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीतने में मुख्य भूमिका निभाई थी, जिसकी वजह से चंडीगढ़ विश्वविद्यालय की बैडमिंटन टीम को पहली बार खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी बैडमिंटन प्रतियोगिता में खेलने की योग्यता हासिल हुई। ये थे आज के मुख्य समाचार। विस्तार से जानने के लिए पढ़ते रहिए दैनिक नवज्योति। दैनिक नवज्योति के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकॉन दबाएं।